आधी रात को अगर छत पर किसी के चलने की आवाज सुनाई दे तो घबराना मत। ये कोई सामान्य आवाज नहीं बल्कि चेतावनी है। और अगर बचना चाहते हो तो इन 5 नियमों का पालन जरूरी है। नियम 1, अगर आधी रात 12:30 से 3 के बीच छत से धीरे धीरे कदमों की आहट सुनो तो खिड़की मत खोलना, क्योंकि जो ऊपर चल रहा है वो नीचे आने का रास्ता ढूंढ रहा है। नियम 2, अगर अचानक तुम्हारे पंखे की स्पीड अपने आप धीमी हो जाए या लाइट झिलमिलाने लगे तो तुरंत आईना मत देखना, क्योंकि उस वक्त आईने में तुम अकेले नहीं होते। नियम 3, अगर छत से कोई चीज गिरने की आवाज आए लेकिन जमीन पर कुछ भी न मिले तो ऊपर मत चढ़ना, क्योंकि हर कदम पर वो चाहता है कि तुम ऊपर आओ और उसका हिस्सा बन जाओ। नियम 4, अगर तुम्हें लगे कि कोई तुम्हारा नाम धीरे धीरे फुसफुसा रहा है और वो आवाज छत से आ रही है तो जवाब मत देना, क्योंकि एक बार तुमने हाँ कहा तो वो तुम्हारी पहचान ले लेगा। नियम 5, अगर रात भर आवाजें आती रहें और नींद ना लगे तो आंखें बंद करके बस ये कहना, मैं मेहमान हूँ, मकान नहीं। और सुबह की पहली रोशनी तक कुछ भी देखने की कोशिश मत करना, क्योंकि सुबह ही वो कदम थमते हैं और तुम बच जाते हो। अब बताओ, अगर आज आधी रात को छत से किसी के चलने की आहट आई, क्या तुम ये 5 नियम याद रखोगे या खिड़की खोलकर देख लोगे?